ये हैं जी खूबसूरत बर्ड्स। ये हो गए वाइट मोर। मोर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मोर को इंग्लिश में हैं? ये देखें जी वाइट मोर हैं, खूबसूरत मोर माशाल्लाह। अल्लाह पाक की मखलूक़ात देख। पेकॉक हैं? हैनकॉक। ये हैं जी हैनकॉक। उर्दू में मोर कहते हैं, शायद इंग्लिश में हैनकॉक कहते हैं। वाइट कलर के हैनकॉक हैं जी माशाल्लाह। क्या खूबसूरत बर्ड्स हैं, ये हम आपको दिखा रहे हैं। आप इसे एंजॉयमेंट करें, देखें, एंजॉयमेंट करें माशाल्लाह। ये हो गया जी वाइट मोर, वाइट हैनकॉक। और ये हो गया छोटा सा, हम आपको कबूतर दिखाने जा रहे हैं, लका। माशाल्लाह लका कबूतर इसे कहते हैं हम अपनी ज़बान में। ये इसे क्या कहते हैं कबूतर को? क्या कहते हैं? पिजन। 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 ये देखें, इसने टहनी को पकड़ा हुआ है जी। लखा कबूतर है, टहनी को पकड़ा हुआ है इसने। माशाल्लाह क्या बात है, एंजॉयमेंट करें।